हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी पर आप सभी का वेलकम है। सो फ्रेंड्स, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट हेमोसाइसिस। आज हम बात करेंगे हेमोसाइसिस यानी कि खांसी में खून का आना। तो इसमें हम बात करेंगे इसके कॉजेस की, यानी इसके क्या कारण होते हैं जिस कारण हमें हेमोसाइसिस या खांसी में खून आने लगता है, और इसके क्या क्या सिम्टम्स होते हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं, और इसमें कौन कौन सा हम ट्रीटमेंट पेशेंट को दे सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं इसमें कौन कौन सी मेडिसिन पेशेंट को दी जाती हैं। तो इन सभी टॉपिक पर वन बाय वन हम आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हेमोसाइसिस होता ही क्या है। हेमोसाइसिस occurs when you cough up blood from your lungs. This could be a sign of serious medical condition, lung infection, cancer, and problems with the blood vessels can cause it. हेमोसाइसिस तब होता है जब खांसी करते समय खांसी में ब्लड आता है। ब्लड हमारे लंग से आता है जब भी खांसी करते हैं, और सीरियस कंडीशन का संकेत हो सकता है। लंग्स में इन्फेक्शन, कैंसर और ब्लड मसल्स ये प्रॉब्लम इसका कोज कर जाती हैं। सो अब हम बात करेंगे इसके कॉजेज़ की, यानी इसके क्या कारण होते हैं जिस कारण हमें हेमोसाइसिस हो जाता है। अब हम बात करते हैं इसके कोजेज़ की। तो इसमें सबसे पहला कोज क्या होता है कि हमारे जो लंग्स होता है ना, उसमें ब्लड क्लॉट बन जाते हैं, और ब्रोंकाइटिस होता है, कैंसर हो जाता है, साइटिक फाइब्रोसिस हो जाती हैं, और इंजरी हो जाती है हमारी आर्टरीज ऑफ द लंग्स में। और सोर थ्रोट, यानी कि पूरे जो थ्रोट होता है उसमें जो सोर थ्रोट होने लगता है, निमोनिया होने लगता है, और हमारी जो बची हुई ट्यूबरक्लोसिस होती है पल्मोनरी में, वो होने लगती है। तो इन सभी की वजह से क्या होता है कि ट्यूबरक्लोसिस पल्मोनरी रिमेनिंग की वजह से सोर थ्रोट फिनोमिना या इंजरी टू द आर्टरी ऑफ द लंग्स, यानी कि हमारे लंग्स में की जो आर्टरीज होती है उनमें कहीं इंजरी हो, यानी कि रैप्चर हो गई हो, या साइटिक फेरोसिस हो। तो इन सभी की वजह से क्या है कि हमारी जो कफ है, करते समय क्या है कि उसमें हमारे ब्लड आ सकता है। तो ये हमने आपको बताया है स्मॉल वे में कोजिस ऑफ। अब हम बात करते हैं इसके सिम्टम्स की। तो इसमें सिम्टम्स, सबसे पहला सिम्टम्स होता है हमारा फीवर आना, है कि बुखार आना, कफ यानी कि खांसी होना, चेस्ट पेन यानी कि जो हमारा सीना है यानी चेस्ट में पेन होना, या प्रूलेंट स्पूटम, म्यूकस ब्लीडिंग होना, जो म्यूकस है हमारी उसमें ब्लीडिंग होना, या जॉइंटिस यानी कि पीला वाला पीलिया जिसको बिलोबिन भी कहा जाता है वो होना। उसकी वजह से भी क्या है कि ये सब सिम्टम्स होते हैं हमारे हेमोटाइसिस के। और बात सबसे पहले हम लेते हैं कैप्सूल, जो कि है हमारी एमोक्सिसिलिन, जो कि आती है 500 मिलीग्राम और 250 मिलीग्राम में, और ये हमारा वर्क करती है एज अ एंटीबायोटिक के तौर पे। और हम इसकी डोज की बात करें तो इसको हम एक दिन में 3 बार, ज़्यादा से ज़्यादा 2 बार, या दिन में 3 बार दिया जा सकता है एक दिन में। और ज़्यादातर डॉक्टर लोग इसको प्रिस्क्राइब करते हैं लैटिन टर्म में TDS, और हम इसको सुबह दोपहर शाम के तौर पर इस कैप्सूल को हम ले सकते हैं, और ये हमारा वर्क करेगा एज अ एंटीबायोटिक। नेक्स्ट हमारी टैबलेट है जो कि होने वाली है टैबलेट टेनेक्सामिक एसिड, जो कि आती है 500 मिलीग्राम में और 250 मिलीग्राम में। और ये वर्क करती है हमारा जो ब्लड क्लॉटिंग होता है उसको रोकने के लिए, यानी कि जो ब्लड हो निकल कहीं से भी, ब्लड नाक से है, ईयर से है, थ्रोट से है, कहीं से भी अगर ब्लड आता है तो ये RCB जमाने के लिए वर्क करती है। तो हम अगर बात करें इसके डोज की तो हम इसको दिन में 2 बार दे सकते हैं, यानी कि लैटिन टर्म में अगर बात करें तो इसको BD दिया जा सकता है, यानी कि सुबह और शाम इस टैबलेट को दिया जा सकता है। अब नेक्स्ट टैबलेट लेते हैं हम, जिसका नाम है डाइजेपम, जो कि आती है हमारी 0.5 मिलीग्राम और 5 मिलीग्राम में। इसकी अगर डोज की बात करें तो हम इसको एट बेड टाइम दे सकते हैं, यानी कि सोते वक्त इस टैबलेट को दिया जा सकता है, एक टैबलेट डेली। और लैटिन टर्म की अगर बात करें तो डॉक्टर इसको ऐसा OD प्रिस्क्राइब करते हैं। और हम इसके वर्क की बात करें तो इसको ये ऐसा वर्क करती है हमारी सेडेटिव, या हम कह सकते हैं कि स्लीपिंग पिल्स के तौर पर ये वर्क करती हैं। हमने इस वीडियो में जितनी भी आपको मेडिसिन बताई हैं वो इस ट्रीटमेंट के लिए सूटेबल नहीं हो सकती हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये हमारी वीडियो देखकर कोई भी सेल्फ ट्रीटमेंट ना लें,
पहले अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स होती हैं तो आप पहले सबसे पहले अपने डॉक्टर को कंसल्ट कराएं, फिर वो आपको जो भी प्रिस्क्राइब करें वो आप मेडिसिन ले सकते हैं। हमने जो भी इस वीडियो में आपको ये मेडिसिन ये नॉलेज दी है तो वो सिर्फ हमारा पर्पस है कि आपको मेडिसिन नॉलेज देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग मी एंड सी यू बाय, टेक केयर।